फोकस न्यूज़ 24/7 खबर एक नज़र। बुखार खांसी जुकाम के लक्षण वाले मरीजों को चिन्हित करेगी आशा, कहा सीएमओ ने। देवरिया खास से दस्तक अभियान का सीएमओ और डीपीओ ने किया शुभारंभ। देवरिया जिले के बुधवार को दस्तक अभियान का शुभारंभ हुआ। सीएमओ डॉक्टर राजेश झा, डीपीओ कृष्णकांत राय ने देवरिया खास से इसकी शुरुआत की। इस दौरान सीएमओ और डीपीओ ने आशा आंगनबाड़ियों के साथ कुछ घरों में दस्तक देकर बीमारियों के बचाव के प्रति जागरूक किया। इस अवसर पर सीएमओ डॉक्टर राजेश झा ने कहा कि अभियान के तहत आशा कार्यकर्ता घर घर दस्तक देकर बुखार, खांसी, जुकाम, क्षय रोग, फाइलेरिया, कालाजार के लक्षण वाले मरीजों को चिन्हित करेंगे। सीएमओ ने कहा, दस्तक अभियान 30 अप्रैल तक चलेगा। इसके तहत जिले के सभी आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता घर घर जाकर खांसी, जुकाम, बुखार, मलेरिया, चिकनगुनिया, क्षय रोग, फाइलेरिया, कालाजार के लक्षण वाले मरीज सहित कुपोषित बच्चों की सूची तैयार करेंगे। जिले में कुल 2689 आशा कार्यकर्ताओं की टीम है। डीपीओ कृष्णकांत ने कहा कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कुपोषित तथा अति कुपोषित बच्चों को चिन्हित कर पोषाहार उपलब्ध कराएंगी और आवश्यकता पड़ने पर पोषण पुनर्वास केंद्रों पर रेफर किया जाएगा। इस मौके पर सीएमओ डॉक्टर संजय गुप्ता, डीएमओ सीपी मिश्रा, अर्बन नोडल अधिकारी डॉक्टर आरपी यादव, डॉक्टर विनीत युवराज, सहायक मलेरिया अधिकारी सुधाकर मणि, एचईओ एलबी चौधरी, डीसीए राजेश कुमार, उपेंद्र तिवारी सहित आशा व आंगनबाड़ी कार्यकर्ता मौजूद रहे। साथ ही संचारी रोगों के खतरे और बचाव की भी जानकारी देंगी यह आशा कार्यकर्ता। फोकस न्यूज़ 24/7 से अख्तर अली की रिपोर्ट, देवरिया।